यूरोप में 35 डिग्री टेम्परेचर हो गया, टट्टियां निकल गई है लोगों की। कह रहे बहुत गर्मी है, बहुत गर्मी है, हीट वेव। अरे पूरा यूरोप चल रहा है। अरे 35 डिग्री में मुंह दिया तुमने। हमारे यहाँ पे आओ कभी 45-50 डिग्री में गिलास भर भर के चाय पीते हैं हम लोग। इनके यहाँ पे 35 डिग्री में रोड पिघल रही है, ट्रैफिक लाइट पिघल रही है, जूते पिघल रहे हैं, टायर पिघल रहे हैं। अरे देश की आइसक्रीम जो बार बार पिघल रहा है, बैड का लिंडा। सरकार ट्रक भर भर के पानी लेके आ रही है, बंदे फव्वारे के नीचे नहा रहे हैं। हमारे यहाँ सरकार 45-50 डिग्री में लाइट काट देती है, ट्रांसफार्मर बढ़ जाते हैं। लाइट जाने के बाद भी पापा बोलते हैं चाय बनाओ रे, चाय पकौड़ा। और तुमने 35 डिग्री में मुंह दिया। अरे हम इंडियन अलग ही बने भैया, सॉलिड बॉडी।